सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए और पास वाला घंटा को बजाएं ताकि आपको नया अपडेट का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो इस वीडियो में आप देखने वाले इस होम थिएटर का अनबॉक्सिंग और ये साउंड सिस्टम मेरे पापा के लिए मेरा तरफ से एक गिफ्ट था और मेरे पापा ही इसको अनबॉक्स करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए और आपको बताऊंगा इस होम थिएटर का रियल फैक्ट और इसका कुछ प्रोज एंड कॉन्स। तो इसमें आपको मिलते हैं 5 सराउंडिंग स्पीकर और एक सबवूफर और साथ में एक एम्पलीफायर। ये सबवूफर जो है ये पैसिव सबवूफर है, ये एम्पलीफायर के थ्रू चलता है। तो चलिए पहले दिखा देता हूँ इसमें क्या क्या पोर्ट अवेलेबल है। क्या पोर्ट देख पा रहे हैं इधर, ये जो पोर्ट ये सभी सबवूफर और सराउंडिंग स्पीकर का है। इधर पे कलर वाइज दिया गया है, आप कलर वाइज कनेक्ट कर सकते हैं। और इंपॉर्टेंट चीज जो है ये HDMI, इधर पे आपको 3 HDMI मिलता है, जहाँ पे 2 इनपुट HDMI इनपोर्ट है और आउट के लिए एक HDMI पोर्ट है। उसके साथ आपको इधर पे मिलते हैं, आप फोन से भी कनेक्ट कर सकते हैं, AUX केबल के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा आपको इधर पे ऑप्टिकल केबल का सपोर्ट मिलता है, जहां से आप गेम और टीवी को कनेक्ट कर सकते हैं। और उसके अलावा लास्ट में इधर पे एंटेना का ऑप्शन मिलता है। इधर पे एंटेना का वायर जो आपको दिया जाता है, साथ में HDMI केबल भी आपको इसके साथ दिया जाएगा। और इधर पे अगर फ्रंट साइड की बात करें तो इधर पे आपको USB पोर्ट आपको देखने को मिलता है। ऊपर में आपको इधर पे एक वॉल्यूम कम और वॉल्यूम ज़्यादा करने का बटन और इधर पे एक फंक्शन बटन। आपको बता दें इधर पे ये जो है बटन नहीं है, आप टच करेंगे तो ये चल जाएगा, इसका कोई इशू नहीं है। और इसके साथ इधर पे देखिए सामने जो NFC का सिंबल दिया गया है और इसमें आपको ब्लूटूथ का सपोर्ट भी मिलता है। अगर आपको रियल डॉल्बी का फील चाहिए तो आप लैपटॉप या अपना TV से कनेक्ट कीजिए, आपको रियल डॉल्बी साउंड का मजा मिलेगा। फोन का ब्लूटूथ से आपको डॉल्बी साउंड का मजा नहीं मिलेगा। तो चलिए उसका और एक स्पेशल चीज़ की बात करते हैं। आपको बता दें इसमें क्लियर ऑडियो प्लस का सपोर्ट मिलता है, प्रो डॉल्बी लॉजिक इसमें कोडेड है। तो इधर पे कोई पार्टिकुलर बेस कम ज़्यादा करने का आपको बटन नहीं मिलता है। तो इसका बेस जो है उसका साउंड के हिसाब से दिया गया है और ये बेस लेवल के लिए एक बढ़िया चॉइस है। तो इसमें आपको DTH HD का भी सपोर्ट मिलता है। अगर इसके बारे में आपको नहीं पता है तो आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं। तो अभी हम बात करेंगे इस होम थिएटर की कॉन्स के बारे में। तो इस होम थिएटर में आपको बहुत सारे वेयर देखने को मिलता है, जैसे आप 5 सराउंडिंग स्पीकर और सबवूफर का बहुत ज़्यादा वेयर है। तो आप मतलब अगर आपको वायरिंग या आपको वायरलेस चाहिए तो आप अलग होम थिएटर चूज करें। लेकिन अगर आपको ज़्यादा बेस पसंद नहीं है तो ये होम थिएटर को मत परचेस कीजिए, क्योंकि इसका ड्राइवर जो है 250 वाट का है, जो आपको बहुत ही कमाल का बेस देने वाला है। तो मेरा वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ।